السلام ای شهید کربلا، ماه روی نیزه ها میکشیم هیا علالبکا، هیا علالبکا فی ماتم الحسین مظلوم کربلا، غوریان کربلا این طالب و به دم المقتول به کربلا، حیه علال حسین. جس حدیث کو امام نے سخن قرار دیا ہے، یہ آٹھویں امام علیہ الصلوۃ والسلام سے ہماری احادیث کی کتابوں میں یہ حدیث موجود ہے، سند کے اعتبار سے بھی معتبر ہے، اور اس کا متن اور مضمون حدیث بتلاتا ہے کہ یہ معصوم کا کلام ہے، اس لیے کہ وہ لوگ جو معصومین علیہ السلام کے کلام کو پہچانتے ہیں وہ بتلاتے ہیں، بعض اوقات ممکن ہے دلیل اور حدیث کی جو سند ہے وہ کمزور ہو، سند کمزور ہو، لیکن مظلوم مضمون کلام اتنا عالی ہو جو خود پکار پکار کے کہے کہ میں معصوم کا کلام ہوں. لہذا امامت کے حوالے سے امام علیہ الصلوۃ والسلام نے امام اور امامت کے مقام کو اس حدیث میں بیان کیا. سب سے پہلے ارشاد فرماتے ہیں امامت کے حوالے سے کہ ان الامامتا اعلی قدرن و اعظم شانن و اعلی مکانن و امنا جانبن و ابعد غورن ان یبلغها العقول باعلائهم. امام فرماتے ہیں امامت اپنی شان کے اعتبار سے بھی عظیم تر، اپنی قدر و منزلت کے اعتبار سے بھی بلند تر، اپنے مقام اور مرتبے کے اعتبار سے بھی سب سے بلند تر. امامت اتنی عمیق اور بلند چیز ہے کہ تمام کے تمام بشر، پوری کائنات کے بشر کی عقلیں اگر جمع ہو جائے اور امامت کی بلندی تک ان کا طائر عقل پرواز کرنا چاہے تو امامت کے ابتدائی درجے تک نہیں پہنچ سکتے. امامت کی اس مقام بلند تک نہیں پہنچ سکتی، اس کو درک نہیں کر سکتی، اسے نہیں پہچان سکتی، اس کی معرفت کا حق ادا نہیں کر سکتی. امام فرماتے ہیں امامت کو بلند مقام ہے کہ اللہ نے قرآن مجید میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو نبوت دینے کے بعد، خلت دینے کے بعد جب امتحانوں میں آزمایا اور وہ امتحانوں میں پورا اترے تو اللہ نے مقام امامت عطا کیا، اللہ نے مقام امامت عطا کیا. بس دوستو موضوع گفتگو امامت ہے، جھوٹ پڑھیے محمد والے محمد کا. نبوت اور امامت میں فرق ہے، خود ہی آیت بتلاتی ہے وَإِذْ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا. آٹھویں امام اس آیت پر عمل کرتے ہیں کہ اللہ نے جب ابراہیم خلیل کو، جو کہ نبی تھا، جو کہ مقام خلت پر فائز تھا، جب اسے آزمایا اور وہ امتحان میں کامیاب ہوئے تو خدا نے کیا کہا، إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا، اب تجھے مرتبہ امامت پر فائز کرتا. کیا فرق ہے نبوت اور امامت میں؟ اس آیت سے یہ تو پتا چل گیا نبوت اور امامت کا فرق ہے. نبوت اور امامت میں ہدایت کے حوالے سے یہ فرق ہے، نبی جب ہدایت کرتا ہے
تو نبی کی ہدایت کو راستہ دکھانا کہتے ہیں. اور امام جب ہدایت کرتا ہے امام کی ہدایت کو ہاتھ پکڑ کر منزل تک پہنچانا کہتے ہیں. میری بات سمجھ نہیں آپ کو. نبی رہنمائی کرتا ہے بس, کہتا ہے نماز پڑھو, روزہ رکھو, اچھے کام کرو, میرا کام تم تک ابلاغ کرنا ہے, پہنچانا ہے, اب تمہاری مرضی, تم عمل کرو یا نہ کرو. وما علینا الا البلاغ, ہمارے اوپر یہ تھا کہ ہم تم تک اپنی بات پہنچا دیں. نبی کا کام فقط رہنمائی کرنا ہے, راستہ دکھانا ہے. لیکن امامت میں کیا ہے, امامت راستہ نہیں دکھاتی, فقط رہنمائی نہیں کرتی, امامت ہاتھ پکڑتی ہے اور منزل تک لے کے جاتی ہے. نبی یہ کہتا ہے کہ یہ راستہ ہے, وہ منزل ہے, اس طرف جاؤ. امام یہ نہیں کہتا وہ منزل ہے, یہ راستہ ہے, وہاں جاؤ. امام یہ کہتا ہے کہ میں کل کر بلا جا رہا ہوں, آؤ میرے ساتھ, جاننا چاہتا ہے. امام آگے ہوتا ہے, امام لے کے چلتا ہے, امام منزل تک پہنچاتا ہے. اس لیے امام جیل میں بھی جاتا ہے, شہید بھی ہوتا ہے, جلا وطن بھی ہوتا ہے, سونی بھی کرتا ہے, مصیبتیں بھی سہتا ہے. امامت راستہ دکھانے کو نہیں کہتے, منزل تک پہنچانے کو کہتے ہیں. اس لیے امامت کا مقام بلند ہے. اس لیے اللہ نے ابراہیم نبی خلیل کو آزمایا, جب امتحان پر پورا اترے تو انہیں امام بنایا. رک پڑھیے محمد والے محمد. امامت علم میں بھی کامل اکمل ہے, توجہ چاہتا ہوں. دو پہلوؤں میں امامت ہے, علم کی وادی میں بھی امام ہے اور عمل کی وادی میں بھی امام ہے. علم کی وادی میں امام ہے خطیب منبر سلومی بن کر دنیا کے سامنے اعلان کرتا ہے, اور اللہ کا نبی اعلان کرتا ہے انا مدینۃ العلم علی بابہا. یہ امامت علمی ہے, وہ علم کی وادی میں امام ہے. علم کی وادی میں کامل اکمل تام و رتم ہے. ہم اسے امام نہیں مانتے جس میں علمی نقص اور عیب ہو. ہم اسے امام نہیں مانتے جس سے پوچھا جائے تو کہے میں نہیں جانتا. ہم اسے امام نہیں کہتے جو یہ کہہ اٹھے اگر فلاں نہ ہوتا تو میں ہلاک ہو جاتا. ہم محتاج کو امام نہیں مانتے, ہم محتاج کو امام نہیں مانتے. ہم جسے امام مانتے ہیں وہ اللہ کی اس میں غنی کا مطلب گواہ ہے. قرآن کی آیت ہے
کہ ان الحسنات یذبن السیئات، نیکیاں گناہوں کو کیا کرتی ہیں؟ کھا جاتی ہیں. قرآن ہے نا، نیکی گناہ کو. آپ نے گناہ کیا، نماز پڑھ لی، اس کے بعد آپ کا گناہ توبہ ہو گیا. آپ نے گناہ کیا، قرآن پڑھ لیا، توبہ ہو گیا. حدیث یہ ہے، جب حدیث قرآن کہتا ہے کہ نیکیاں گناہ کو کھا جاتی ہیں، حدیث یہ ہے کہ آنکھوں سے علی کا نام پڑھنا ایسی نیکی ہے، خدا آنکھ کے گناہ معاف کر دیتا ہے. یوم الخندق افضل من عبادت سبعین،
مقام عمل یہ ہے کہ علی کی ایک ذرہ سکلین کی بندگی سے، یعنی علی کی ایک ذرہ سکلین کی بندگی کی امام ہے، میری بات سمجھ نہیں آئی آپ کو؟ علی کی ایک ذرہ سکلین کی بندگی کی امام ہے، امام وہ ہے جو سب سے آگے ہوتا ہے، فقط ضرب نہیں، علی کا سجدہ سجدوں کا امام، علی کا رکوع رکوعوں کا امام، علی کی نماز نمازوں کی امام، علی کا ہر عمل تمام اعمال کا امام، اس لیے کہ ہم زیارت میں کہتے ہیں السلام علیک یا میزان الاعمال، میرا سلام و تجھ پہ ہے علی جو اعمال کا میزان و ترازو ہے۔ امامت، امامت عمل کی وادی میں بھی امام، تمام سکلین سے عمل کی وادی میں سب سے آگے، توجہ چاہتا ہوں، یہاں تک کہ وادی عمل بڑی وسیع ہے، توجہ چاہتا ہوں، یہاں سے وادی عمل میں امام اللہ جو کہ فیاض مطلق ہے، اس کے درمیان جو کہ عالم امکان ہے، اس کے درمیان واسطہ خیر ہے، واسطہ یہ مقام عمل ہے، مقام عمل نبی امام ہے، واسطہ خیر ہے، توجہ کیا ہوگا، شاہ صاحب بیٹھے ہیں جملہ کہہ لو، شاہ صاحب ایک ہوتا ہے فیض کا آلہ، ایک ہوتا ہے فیض کا واسطہ، توجہ چاہتا ہوں، فیض کا آلہ جیسا کہ پانی کا پائپ آپ تک پانی پہنچانے کا آلہ ہے، ذریعہ ہے، پانی آپ تک پہنچ جائے، جب پانی آپ تک پہنچ رہا ہے نہ پائپ کا پانی پر اثر، نہ پانی کا پائپ، پائپ رہتا ہے پانی، امام جو واسطہ فائد ہے پائپ کی طرح نہیں ہے، توجہ چاہتا ہوں، یعنی اگر اللہ سے علم نے آنا ہے، علم فائد ہے تو براہ راست امام تک آئے گا، پھر امام اس علم کی خیرات کو پوری دنیا میں تقسیم کرے گا، خدا سے فائد براہ راست امام لیتا ہے اور پوری کائنات میں عادلانہ تقسیم کرتا ہے، کیسے؟ توجہ کر رہے ہیں، جب ہم کہتے ہیں واسطہ فیض ہے، یعنی جب اللہ سے فیض امام تک آتا ہے، امام اس پائپ کی طرح نہیں ہے بلکہ امام خود فیض خدا ہے، امام علم خدا ہے، امام حلم خدا ہے، امام رحمت خدا ہے، اللہ کے اسماء حسنہ کا مظہر کامل اکمل ہے، خود فیض خدا کا امام، توجہ چاہتا ہوں، اللہ کی نسبت جب دیکھیں وہ علت ہے پڑھے لکھے لوگوں کے لیے، اور یہ معدوم، اور عالم امکان کی نسبت امام علت ہے، پورا عالم امکان معدوم ہے، معدوم، میری بات سمجھ آئی، توجہ چاہتا ہوں، یعنی اللہ سے براہ راست ان کو خیر وجود ملا اور پوری کائنات کو ان کے صدقے خیر وجود ملا، ان کے بغیر کوئی شے وجود میں آ ہی نہیں سکتی، یہ وہ قلم ہے جس کے ذریعے خدا نے اس کائنات میں کلمات وجودی کو رقم کیا، اس قلم کے ذریعے لوح وجود میں آئی، کرسی وجود میں آئی، عرش وجود میں آیا، جنت وجود میں آئی، جہنم وجود میں آئی، زمین آئی، استارے آئے، ستارے آئے، آسمان آئے، جن و انس و بشر آئے، ہر شے کو اللہ نے وجود اس قلم کے ذریعے بخشا ہے، اس قلم کے ذریعے بخشا، بھی پڑھیے محمد والے محمد، لہذا مقام عمل میں بھی امام ہے، ہماری خلقت کے لیے واسطہ فیض کون ہے، یہ اصلی ہے، یہ نہ ہوتے ہم وجود میں نہیں آ سکتے، یہ نہ ہوتے کائنات خلق نہیں ہو سکتی، جیسے قلم نہ ہو تو لکھا نہیں جا سکتا، توجہ جاتا ہوں،
कलम ना हो तो लिखा नहीं जा सकता, अगर ये 14 ना होते तो कायनात का कोई कायनात की किताब की एक सतर भी नहीं लिखी जा सकती थी, अगर ये ना होते तो वजह जाता है। मकाम अमल में इमाम बेयदी मलकूत कुल शय, पूरी कायनात इनके पंजाए कुदरत में, पूरी कायनात इनके पंजाए, जो चाहे वो कर दे, चाहे तो जमीन को आसमान बना डाले, आसमान को जमीन बना डाले, जो असर अल्लाह की कुन फयकून में है वही असर अली की बिस्मिल्लाह में है। मकाम है अमल में भी इमाम है, आदी है, पेशवा है, सबसे आगे है। दोस्तों यहां से एक मरला गुफ्तगू आगे, इनके मकाम पे आलिया को मैं क्या कहता हूं, इमाम ने खुद कहा ये अल्लाह की खिलाफत है इमामत, ये रसूल की जानशीनी है इमामत, ये मकाम अमीरुल मोमिनीन है, ये मीरास हसन और हुसैन, हमारी अकलें वहां तक नहीं पहुंच सकती, आयात रवायात में जो कुछ है वो पढ़ के थोड़ा सा समझ सकते, इमामत और विलायत हमारी निस्बत, तवज्जो जाता है। यहां से आम जुमला कहने लगा, अल्लामा तबातबाई ने तफसीर निज़ाम में लिखा है, आखिर इमामत और विलायत की इतनी अहमियत क्यों है कि अल्लाह का नबी ऐलान ना करे कार्य रिसालत अंजाम नहीं दिया, इसके बगैर इबादत कबूल नहीं है, इस पर ईमान ना लाए। अल्लामा तबातबाई कहते हैं हर उम्मत को अल्लाह ने किसी न किसी चीज के जरिए आजमाया है, हर उम्मत को किसी न किसी चीज के जरिए आजमाया है, इम्तिहान में डाला है, उम्मत मुहम्मदी का इम्तिहान है विलायत अली, समझो चाहता हूं, उम्मत मुहम्मदी का इम्तिहान है विलायत अली, विलायत मासूमी, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह हो लेकिन अगर अलीयुल वलीउल्लाह ना हो, इम्तिहान तौहीद में भी नाकाम है, इम्तिहान रसालत में भी नाकाम है, तवज्जो ना, उम्मत मुहम्मदी का इम्तिहान विलायत के जरिए होगा, विलायत विलायत से दूर होगा, तवज्जो चाहता हूं, जितना विलायत से दूर उतना खुदा से दूर उतना शैतान के करीब, विलायत है जो इंसान को तौहीद के दायरे में रखती है, जिस तरह से अली बाब मदीनतुल इल्म है, अली की विलायत बाब विलायत में अल्लाह है, जब तब कोई मौला की विलायत में कदम नहीं रखेगा अल्लाह की विलायत के कले में दाखिल हो ही नहीं सकता। विलायत है जो मवाहिद बनाती है, जो तौहीद परस्त बनाती है, जो शिर्क से बचाती है। आप देखें दुनिया में आज भी जिन्होंने मौला अली की विलायत का दामन पकड़ा आज के शैतान के मुकाबले में खड़े हैं, ये नहीं, और जिन्होंने मौला अली की विलायत का दामन छोड़ा, जुबान से तौहीद तौहीद कहते हैं, रोज़े रसूल को चूमो शिर्क शिर्क कहते हैं, लेकिन खुद सबसे बड़े मुशरिक हैं, ये नहीं, आज अमेरिका से कौन मदद मांगता है, सऊदी अरब, इसराइल से कौन मदद मांगता है, क्या अमेरिका और इसराइल अल्लाह है, तुमने अली का दामन छोड़ा, खुदा ने तुम्हें दुनिया में शिर्क की जहन्नम बना कर दिया, तुम शिर्क की जहन्नम में कैदी हो गए। आप मुझे बतलाए ना, आज कौन अमेरिका से कह रहे हैं तुम्हें पैसे दूंगा शाम पर हमला करो, कौन कह रहे हैं, और कौन उनके मुकाबले में खड़ा है, अली वाले खड़े, अमेरिका को नहीं पता ये 39 दिनों वाले नहीं है, ये 40वें दिन वाले हैं, 40वें दिन वाले
ये उसके मानने वाले हैं जो कर्रार है रहे, ये गारों में छुपने वाले नहीं है, ये पहाड़ों में चढ़ने वाले, ये या अली कहकर मैदान में हाजिर रहने वाले हैं और हर जमाने के मरहब की नफ़द को दल करने वाले हैं। वो कभी आपको गैरुल्लाह की पनाह में नजर नहीं आएंगे, और जिन्होंने अली की विलायत का दामन छोड़ा अपने आप को मुवाहिद कहते हैं, तौहीद परस्त कहते हैं, अल्लाह अल्लाह करते हैं, जुबान पर अल्लाह अल्लाह, दिल में अमेरिका अमेरिका है, अब तो जुबान पर भी अमेरिका अमेरिका है। मौला की विलायत महल्ले तला है, हमने विलायत के करीब रहना है, विलायत का दामन पकड़ना है। हमारी जन्नत वो नहीं है जिसके नीचे नहरें बहती हैं, हाँ वो भी जन्नत है, लेकिन हमारी जन्नत का नाम है विलायत अली। बाद रबा ने इस बाबे को नकल किया है, अमीर कायनात में अबू सलमान फारसी को जन्नत की सैर कराई और जन्नत में जो महल था सलमान फारसी का वो दिखलाया, ये तेरा महल है, और उसे कहा तुम यही रह जाओ। सलमान फारसी ने कहा मौला क्या आप भी यहां रहेंगे? कहा नहीं, मैं तो वापस जाऊंगा। कहा मौला मैं यहां नहीं रहूंगा। क्यों? मौला मेरी ये जन्नत नहीं है, मेरी जन्नत तो आप है। जन्नत का नाम है विलायत, विलायत अली हमारी जन्नत और बहिश्त का नाम है। इससे जो निकला वो जहन्नम में चला गया। विलायत महल्ले इम्तिहान है हमारा, हमारी इब्तला और आजमाइश विलायत के जरिए है। इस पूरी कायनात में दो आलम है, आलम तकवीन और आलम तशरीन। आलम तकवीन में भी विलायत का निजाम जारी है, इसलिए हम विलायत तकवीनी के कायल हैं, और आलम तशरी में भी निजाम विलायत जारी है, इसलिए हम विलायत तशरी के कायल हैं। पूरी कायनात का निजाम उस वली ने अपने वली के सपुर्द किया है, वली के सपुर्द किया है। तो मैं जो चाहता हूं आलम तकवीन में वो हस्ती वो है जो अल्लाह के इरादे की मदर है, कुन फयकून करने वाली है, उसका इरादा अल्लाह का इरादा है, उसका फेल अल्लाह का फेल है, उसका कौल अल्लाह का कौल है। खुद कुरान में अल्लाह ने कहा मा रमैत इज़ रमैत वलकिन अल्लाह रमा, ये कंकरियां तूने नहीं मारी है, अल्लाह ने मारी है, तूने नहीं मारी है, ये फकत कंकरियों में नहीं है, हर चीज में है, ये तू नहीं बोल रहा अल्लाह बोल रहा है, ये तू नहीं देख रहा अल्लाह देख रहा है, ये तू नहीं सुन रहा अल्लाह सुन रहा है, ये तू नहीं बुला रहा अल्लाह बुला रहा है, ये तू नहीं महफिल से उठा रहा अल्लाह उठा रहा है। हमारा मालिक तला विलायत, विलायत आले मोहम्मद मौला। तो मैं जो चाहता हूं अगर विलायत पर ईमान ना होता इबादत कबूल, अब विलायत कहते किसे, कहते किसे? बस ये जुमला कह के खत्म करता हूं। मैं मसायब का शायद एक जुमला पढ़ू नहीं पाऊंगा, बहुत बच्चे अनादी में पढ़ते हैं अभी तो, ये बहुत बड़ा मसला है। विलायत कहते किसे, अगर इसकी समझ आ जाए तो वजह चाहता हूँ। आलम तकवीन में वली यही, इस कायनात में कुदरत तसव्वुफ रखने वाला। आपको आपको मिसाल दे देता हूँ, तो वजह पुराने मजीद में इरशाद है हजरत सुलेमान नबी का, तुम में से कौन तख्त मिल किसको जल्द अज जल्द जाएगा। कुरान कहते हैं काल अल्लज़ी दो इल्मन मिनल किताब अना आती कभी कबल यतरत अलैका तरफ, यमन से फिलिस्तीन में मैं तख्त बिल्किस ले आऊंगा इससे पहले कि तेरी पलक झपके, जिसके पास किताब का कुछ इल्म। इतनी ताकत थी उसकी कि आप झपकने से पहले हो यमन से फिलिस्तीन में तख्त बिल्किस को ले गया, सैकड़ों किलोमीटर का फासला है। ये नहीं आम पलक आम झपकने से पहले, पलक झपकने से पहले, ये नहीं इसके पास किताब और कुछ इल्म था,
इसमें इतनी ताकत थी, इसने इरादा किया तख्त मिलकी साहब, यानी इसकी जमीन पर भी हुकूमत थी, जमान पर भी हुकूमत थी। इसने कुल फयकून छठे इमाम से पूछा गया आसिफ का इल्म कितना था और आपका इल्म कितना था। इमाम ने कहा हमारे इल्म के दरमियान, मेरे जद अली के इल्म के दरमियान और आसिफ के इल्म के दरमियान जो निस्बत है वो ऐसी ही है जो कतरे और समंदर में। आसिफ के पास किताबुल्लाह का एक कतरा था और हमारे पास पूरी किताब का। जिसके पास एक कतरा इल्म हो वो इरादा करे तख्ते बिल्किस यमन से फलस्तीन आ जाए पलट पलटने से पहले, और जिसके पास पूरी किताब का इल्म हो, बल्कि जो खुद किताब हो, जो ऐन किताब हो, जो किताबुल्लाह नातिक हो, उसकी कुदरत का क्या कहना। वो चाहे तो डूबते हुए सूरज को वापस ले आए, वो चाहे तो चांद को दो शक कर ले, वो चाहे तो सितारा जमीन पे आ जाए, पूरी कायनात पर उसका इरादा आ गया। ये विलायत तकवीनी है। दूसरा है विलायत तशरीही। ये भी इस आलम तशरीह में हमारी हिदायत के लिए हमारा वली काफी है, हमने उनका दामन पकड़ना है। वो कामिल हादी है नाकिस हादी नहीं, वो कामिल हादी और नाकिस हादी, जिंदगी के हर पहलू में वो हादी। उसका दरवाजा ऐसा दरवाजा है अगर उस पर सर झुका दे हजार दरवाजों से कामयाब हो गए, किसी की मोहताजी की जरूरत नहीं रहेगी, गली बना देगा उसका दरवाजा। वो हर वादी में हादी होते शबाया था। मैं जो चाहता हूं इस विलायत तशरीह में ये हमारा इम्तिहान है, इसके मुकाबले में सकीफा बनाया गया है। विलायत तकवीनी के मुकाबले में सकीफा नहीं बन सकता, उस मकाम तक पहुंचने के लिए अली बनना पड़ता है। एक शख्स भी मैंने सुना है, पढ़ा भी है, जब मौला ने हालत रुकू में अंगूठी दी तो आए विलायत ताज विलायत बनकर उतरी, तो एक सुनने वाले ने और देखने वाले ने देखा रुकू में अंगूठी देने से आयत आ जाती है। वो रोजाना अंगूठी दिया करता था रुकू में जाके, फिर पूछा करता था अल्लाह के नबी से कोई आयत तो नहीं उतरी। वो समझता था कि खाली अंगूठी देने से आयत उतरती है, उसको ये नहीं पता था कि इखलास भी अली जैसा होना चाहिए। नमाज रोजे में भी वो हमारा हाथी है, हमने नमाज उसी से पूछ पढ़नी, उसी के नक्शे कदम पर चलना, दीन के जितने भी अहकाम हैं फुरू दीन है उसी से लेने हैं, उसूल दीन भी उसी से लेने हैं। यहां से जुमला बहुत हो सकता है। वो सियासत की वादी में भी इमाम है, वो मईशत की वादी में भी इमाम है, वो इज्तमाइयात की वादी में भी इमाम है, वो कानून की वादी में भी इमाम है, वो अखलाक की वादी में भी इमाम है, वो तालीम और तरबियत की वादी में भी इमाम है। दीन भी अली का, सियासत भी अली की, मईशत भी अली की, समाजी उसूल भी अली के, कानून भी अली का, अखलाकियात का निजाम भी अली का, तालीम और तरबियत के उसूल भी अली के। आप मुझे बतलाएं, हम फिकी शिया हैं क्या सियासी वादी के अंदर भी, सियासी
سیاسی زندگی میں بھی ہم نے مولا کی ولایت کا دامن پکڑا ہے؟ توجہ چاہتا ہوں یہاں سے، یہ امتحان ہے ہمارا۔ فقہی شیعہ بہت تھے علماء کے زمانے میں، سیاسی شیعہ نہیں تھے، سیاسی طور پر کبھی سکیفے کے ساتھ، کبھی بنو امیہ کے ساتھ، کبھی بنو عباس کے ساتھ، اور کبھی ابن زیاد کے ساتھ تھے۔ آپ مجھے بتائیں، حضرت مسلم بن عقیل کے پیچھے 12 یا 18 ہزار جب نماز پڑھنے والے تھے، مسلم بن عقیل نے آنکھ کھول کے نماز پڑھائی تھی آنکھ باندھ کے؟ ہاتھ کھول کے نماز پڑھائی تھی نا، یہ ہاتھ کھول کے نماز پڑھنے والے کربلا آئیں گے؟ یہ فقہی شیعہ تھے، سیاسی شیعہ، سیاست کی وادی میں ان کا حاکم ابن زیاد تھا، ان کا حاکم کبھی یزید تھا، کبھی میرا امیر شام۔ کہتے تھے نماز علی کے پیچھے، دسترخوان امیر شام۔ یہ علمیہ رہا ہے، ولایت کی مظلومیت یہاں سے شروع ہوئی۔ ہم نے نماز تو علی سے لے لی، روزہ تو علی سے لے لیا، حج علی سے لے لیا، زکات علی سے لے لی، باقی چیزیں لے لی، لیکن کہا سیاست کی وادی میں علی تیرے پیچھے چلنا بہت مشکل ہے، نہیں چلے۔ جگہ نکلا امامت کا، سیدہ قومین نے دربار مدینہ میں بھی کہا، راٹری امام نے کہا کہ ہماری امامت امت کی وحدت کا مرکز ہے، تفرقے سے بچاتی ہے۔ امامت کا اگر دامن پکڑے گا تو وحدت پیدا ہوگی نا۔ ہم 5 کروڑ شیعہ ہیں، مجھے بتائیں ہم سیاسی طور پر مولا کی ولایت کے پرچم تلے ہیں یا دنیا پرست، مادہ پرست، رہزن رہبروں کی پارٹیوں کے اندر موجود ہیں؟ میں عموماً کہیں جاتا ہوں، پوچھتا ہوں قبلہ صاحب آپ کس پارٹی میں؟ کہتے ہم تو پی پی میں، قدیمی نسل در نسل ہے۔ آپ کس پارٹی میں؟ کہتے ہیں میں تو نون میں، میں تو کاف میں۔ کہتے ہیں ہم تو خان صاحب کے ساتھ ہیں۔ سیاسی طور پر علی کے ساتھ کون ہے؟ کیا ان کا ساتھ دینا علی کا ساتھ دینا ہے؟ پاکستان میں تاریخ کے اندر ہمارا درد یہی ہے، تشیع کی، ہمارے آئمہ کی مظلومی کی وجہ بھی یہی تھی۔ کربلا کے شہید امام نے بڑا پیارا جملہ کہا، کہا الناس عبید الدنیا والدین لعب على السناتہم، لوگ دنیا کے بندے ہیں، دین ان کی زبانوں تک ہوتا ہے، جب تک ان کی دنیا کو نقصان نہ پہنچے وہ دین کے ساتھ ہوتے ہیں، جب دنیا کو نقصان پہنچے دین کو چھوڑ جاتے ہیں۔ سیاست امیر شام کی نہیں، علی کی سیاست ہے۔ اللہ کی ناموس گوارا نہیں کرتی کہ سکیفے والے انسانوں پر حکومت کریں، اللہ کی غیرت گوارا نہیں کرتی وہ لوگ انسانوں پر حکومت کریں جن کا تعلق شیطان اور یزید کے ساتھ ہو۔ اللہ نے ہماری ہدایت کے لیے معصوموں کو بھیجا ہے، یہ غیرت خدا دکھ رہا ہے، غیرت خدا۔ آج جہاں پر بھی توجہ کرتا ہوں، غیبت کبرا میں بس ولایت یعنی دین اور سیاست اکٹھے ہیں، دین اور معیشت اکٹھے ہیں، دین اور اجتماعیات اکٹھے ہیں، دین اور قانون اکٹھے ہیں، دین اور اخلاق اکٹھے ہیں، دین اور تعلیم و تربیت اکٹھے ہیں، یعنی علی کامل ہادی ہے، ناقص ہادی نہیں ہے۔ جب میں کہتا ہوں اشہد ان علی ولی اللہ، میں دنیا کے تمام نظاموں سے بغاوت کا اعلان کرتا ہوں، میں اعلان کرتا ہوں کہ میں کمیونسٹ نہیں ہوں، سوشلسٹ نہیں ہوں، لبرل نہیں ہوں، سیکولر نہیں ہوں، میں علی کی ولایت کا ماننے والا ہوں، علی کی ولایت کا ماننے والا ہوں۔
के परचम तले इकट्ठे हो जाएंगे। हमसे बड़ी कोई ताकत हो सकती है? लुबनान में 12 लाख शिया हैं, टोटल 12 लाख। जब मौला की विलायत के परचम तले नहीं थे, उन्हें हर कोई मारता था, कमजोर थे। आज जब मौला की विलायत का परचम उठा के खड़े हो गए हैं, इसराइल से हर कोई डरता था, इसराइल उनसे डरता है। आज शाम में 85 मुल्कों को किसने शिकस्त दी है? हिज़्बुल्लाह ने। किसने? हिज़्बुल्लाह ने। हिज़्बुल्लाह के मुजाहिद ये कहते हैं, कुल्लुना अब्बास के या ज़ैनब, ऐ मेरी शहजादी सानिया ज़हरा, हम सारे तेरे अब्बास के गुलाम हैं। हम गुलाम हैं तेरे। वो ये कहते हैं, मैंने खुद सुना है उनसे, जब वो मौला की विलायत के परचम तले इकट्ठे हो गए, कहते हम जिस इमाम को बुलाए वो हमारी मदद को आता, जिसे बुलाए वो हमारी मदद को। मैंने ये वाक्य अक्सर कसरत से बयान किया है। एक मुजाहिद कहते हैं 2006 की जंग में जब तैयारी कंप्लीट हो, कामिल हो, ये वो लोग हैं जिनके दिन भी मौला की तरह हैं, रातें भी मौला की तरह हैं। मैं इनके मोर्चे देख के आया हूँ, मसल्ला इबादत है मोर्चों में, करबला की सजदागाह है मोर्चों में, करबला की बट्टी की तस्बीह है मोर्चों में, कुरान है मोर्चों में, मुफातिम जनान है मोर्चों में, रातों को तलावत है, बंदगी है, खुदा है, सजदे हैं, और दिन को शेर की तरह यजीदों के मुकाबले में। एक मुजाहिद कहते हैं, मैं इसराइल पर मिसाइल करने फायर करने के निकला, मुझे इसराइली जहाज में देख लिया और मेरी तरफ मिसाइल फायर किया, मुझे यकीन हो गया मैं नहीं बच सकता। मुश्किल वक्त आ पहुंचा, बेख्तियार मेरे मुंह से 3 बार निकला, या अली अदरकनी, या अली अदरकनी, या अली अदरकनी। मैंने क्या देखा, एक शख्स आगे बढ़ा, उसने आते हुए मिसाइल को दोनों हाथ में लेकर दो टुकड़े करके परे फेंका। मैंने पूछा आप कौन है मेरी मदद करने वाले? उन्होंने कहा क्या तूने मुझे भी पुकारा नहीं था? हम जब ज़ियारत की जाते क्या करें, मैं गवाही देता हूं, इमाम आप मुझे देख रहे हैं, मेरा सलाम सुन रहे हैं, मेरी इल्तिजा सुन रहे हैं, मेरे सलाम का जवाब देते हैं, मेरे काम दे रहे हैं, मदद को आते हैं। ऐसे नहीं होते मैं सरपरस छोड़ दे। हम सिलसिला विलायत से ताल्लुक रखते हैं, हम पाकिस्तान में भी अगर इकट्ठे हो जाए विलायत के परचम तले, वल्लाह बखुदा पाकिस्तान की धरती के हर खैबर का दरवाजा मुखेर सकते हैं। ये भगोड़ों की नस्ल से ताल्लुक रखने वाले हमें डराएंगे? शर्त है कि हम विलायत के परचम तले इकट्ठे, इन तमाम सियासी पार्टियों से निकल विलायत की जन्नत में आ जाए। जहन्नम में तफरका है, निफाक है, नफरत है, जिल्लत है, और विलायत के अंदर वहदत है, इज्जत है, ताकत है, वफा है, हया है, पाकदामनी है, शराफत है, गैरत है विलायत में। इसलिए जराना होगा पाकिस्तान के हालात इसी बात के मुतकाजी हैं। आज पाकिस्तान में सबसे ज्यादा हमारी नस्ल खुशी हुई है, लेकिन जब ये लोग बैठे हैं, हमें पूछा है किसी ने एपीसी कर रहे हैं, हमें पूछा है इन्होंने? हमारे कातलों को माफ करने का मंसूबा रहे, हमसे पूछा है इन्होंने क्यों? सुन लो, जिस कौम की सियासी ताकत नहीं होती वो हुकूक की भीख मांगती है, भी उसे हक नहीं देते। मैं गिला करता हूँ, हम वोट देते हैं इस पार्टी को, उस पार्टी को, उस पार्टी को, जब मुश्किल पेश आती है कहते हैं कि फलां लोग आए और हमारा मसला हल करें। अजीजों, हमेरी के मानने वाले हम भी बकाऊ मान लेंगे कि हम सस्ते दामन बिक जाएंगे, अपनी कदर और कीमत से वाकिफ हो जाओ, आप बड़े कीमती हो, आप बहुत कीमती हो,
आपकी कीमत ना भुट्टो है, ना इमरान खान है, ना नवाज शरीफ है, ना काफ है, ना लाम है, ना नून है, ना मीम है। आपकी कीमत कम अज कम जन्नत है। ताकतवर बनना है, दुश्मन को शिकस्त देनी है। हमारा मुल्क बुजदिलों के हाथ में समझा था, डरे वर्षे में हुए। हमारा आर्मी का चीफ जनरल बुजदिल, हमारे सियासतदान बुजदिल, हमारे हुक्मरान बुजदिल, हमारे रियासती इदारे डरे वर्षे में हुए। किन से? मुट्ठी भर कातिलों से, इन दरिंदों वैश्यों भेड़ियों से। आपको वक्त आ पहुंचा है अली के मानने वालों, आप मौला की विलायत के पंचम तले इकट्ठे होकर या अली का जब मैदान में उतरो और इस धरती के खैबर को फतह करो। शाम में अमेरिका और पूरी दुनिया को शिकस्त दे सकते हैं, अगर वो ताकतवर ना होते क्या बीबी के हरम का दिफा कर सकते? मुझे बताएं ना, कर सकते थे बीबी के हरम का दिफा? शाम को बचा सकते थे? अगर आज शाम पर उन जालिमों का कब्जा होता, बीबी का हरम गिरा देते हो? ऐसे था या नहीं? उन्होंने बचाया है ना, क्यों बचा सकते हैं? कि मौला की विलायत का दामन पकड़। 5 करोड़ शिया, फिर कहता हूं 5 करोड़ हैं, 5 करोड़ हम बड़ी ताकत बन सकते हैं, लेकिन ना हमें इनकी दुनिया परस्तों की सियासी जमातें में ताकत नहीं बनने देंगे। हमें तकसीम करके रखेंगे। हम बरादरियों में तकसीम हो जाते हैं, इलाकों में तकसीम हो जाते हैं। बरादरी हमारी शियत से आगे, इलाका हमारी शियत से आगे, जुबान हमारी शियत से आगे। आज पाकिस्तान में शिया शहीद होते हैं, कोई सियासी पार्टी हमारा दिफा करती है? कोई कहती है कि हमारा मारा गया है? कोई नहीं कहता, कोई नहीं कहता ये हमारा मारा गया, कोई नहीं कहता। बैनर की ताकत लेके चलते हैं। मैं मौजूदा हुकूमत को मुतलबे करता हूं, नवाज शरीफ साहब को मुतलबे करता हूं, पाकिस्तान में अहले तशय्यो को कमजोर ना समझो। अगर हम क्वेटा के रईसानी की हुकूमत को गिरा सकते हैं तो इस्लामाबाद के रईसानियों की हुकूमत को भी गिरा सकते हैं। हम सारे हैं, हम आजादार भी हैं, हम मातमी भी हैं, हम मौलाई भी हैं, अहले विलायत भी हैं। फख्र है कि हमारा इमाम अली है, शर्मिंदगी नहीं है, फख्र है, फख्र। शर्मिंदा वो हो जिसे ये ना पता हो कि उसका इमाम पैदा कहां हुआ, उसका बाप कौन था, मां कौन थी। हमें फख्र है, खानदान है इज्जत और मासूमों के खानदान से हमारा ताल्लुक। कितने खुशकिस्मत हैं, अल्लाह ने हमें विलायत आले मोहम्मद की नेमत से नवाजा, इसकी कदर जाननी चाहिए। आज मेहराब और मिंबर इकट्ठा है, हम सब एक हैं। इंशाल्लाह जैसे ये यूनिटी और वादत पैदा हो रही है, एक दिन जरूर आएगा। मैं लुबनान हर साल जाता हूँ, सैयद हसन रसूलुल्लाह मेरा दोस्त है, मेरा क्लास फेलो है, हम इकट्ठे पढ़ते रहे। मैं वहां खुद अपनी आंखों से जाके उनकी जो है क्या कहते हैं ताकत को मैंने देखा है। हसरत है मुझे, अगर वो 12 लाख इतने मकाम पर पहुंच सकते हैं तो हम 5 लाख करोड़ भी पहुंच सकते हैं। सरगोधा डिवीजन में शियों की तादाद 12 लाख से ज्यादा होगी। ये डिवीजन पूरा पाकिस्तान बचा सकता है, पूरा पाकिस्तान। मेरी जाकरीन से उलमा से गुजारिश है, इस मिंबर से देखो, मैंने 1 जुलाई को वहां पर कहा था मीनार पाकिस्तान में भी कि आज मुकसरियत मर गई है। क्या हुआ था वहां पर 1 जुलाई को? मुकस्सर भी मर गए थे और गाली भी मर गए थे। मेहराब और मिंबर इकट्ठे हो गए थे, जाकिर और रुमा इकट्ठे हो गए थे। ये मिल्लत शिया की 2 आंखें और 2 बाजू हैं। वल्लाह बखुदा हमारे अंदर जितनी इबादत होगी इस मिल्लत की मजलूमियत उतनी कम हो जाएगी।
इंशाल्लाह वो दिन जरूर आएगा। हम ना उम्मीद नहीं है, बार में इमाम के मानने वाले हैं, हम ना उम्मीद होने वाले, वो दिन जरूर आएगा जिस दिन इस धरती पर विलायत का परचम बुलंद होगा। उन्होंने कहा दो नामों की वजह से मैं शिकस्त हुई जो हिजबुल्लाह के पास है, एक नाम है हुसैन और दूसरा है ज़ैनब। हिजबुल्लाह की ताकत का नाम है हुसैन और ज़ैनब। अभी आपको एहसास हुआ क्यों बीबी का हरम गिराने जाते हैं? इस्लाम का नाम है हुसैन और हुसैन की ताकत का नाम है ज़ैनब। मेरी शहजादी, मेरी आकाजादी, तुझे पत्थर डाले गए, तुझे दुश्मन दिया गया। मैंने मक्तब की कुतुब में पढ़ा है इमाम और हुसैन और ज़ैनब का बहुत करीबी ताल्लुक था। बीबी की आदत थी कि हर जियारत से पहले, हर नमाज से पहले हुसैन की जियारत करती, और इमाम अगर कुरान पढ़ते होते ना, बीबी जब आती इमाम कुरान बंद करके खड़े हो जाते। इमाम जानते थे कौन आया है ना, मेरी शहजादी तू शराबी के दरबार में कई घंटे खड़ी रही, किसी को ख्याल ना आया ये कहे तू थक गई है मैं। बाद नमाज में मैंने सुना है नौ के नेजा पर इमाम का सर हर कैदी की तरफ मुड़ता था, कभी इमाम की निगाहें सकीना बिन हुसैन की तरफ, कभी जनाब रुकैया की तरफ, कभी रबाब की तरफ, कभी हमें सज्जाद की तरफ, एक एक की तरफ मुड़ते मुड़ते जब सानी जहरा के खुले सर पर पड़ती इमाम की आंखें बंद हो जाती है। इमाम जानते हैं इस बीबी का मकाम क्या है। बस आखिरी जुमले, मेरी शहजादी हर रोज ज़ियारत करती थी हुसैन की। शायद यही वजह थी कि इमाम जब रोज़े आशूर तन्हा रह गए कई बार विदा करने आए, इमाम जानते थे कि ज़ैनब की हालत क्या होगी। जब इमाम का खाली घोड़ा खेमा आया ना, बीबियों ने घोड़े को घेरा, उल्टी हुई जीन को देखा, किसी ने घोड़े के गले में बाएं डाल ली, तड़प के कहा या जवाद अभी हल सुखी अभी अब कोतेला चाना, मेरे बाबा की सवारी बता, क्या मेरे बाबा को पानी मिला या प्यासा मर गया। इन बीबियों ने घोड़े को घेरा है और मेरी शहजादी सानी दारा दौड़ी ये बुलंदी ले की तरह। आम तौर पर शरीफ और करीम बीबियां ना महरमों के सामने घोड़ा नहीं करती। बीबी ने जब घोड़े के ऊपर उल्टी हुई जीन को देखा ना, बीबी को पता चल गया था मेरे हुसैन पे मुसीबतों के पहाड़ टूटे। जब बुलंद टीले पे आके पहुंची तो क्या देखा, एक मकतूल है कई काफिर है, किसी के हाथ में खंजर है, किसी के हाथ में नेजा है, किसी के हाथ में तीर है। ये वो मंजर है जिसे याद करके मेरे चौथे इमाम रोया करते थे और कहा करते थे अनबन मन को तेरा खबरा, मैं उसका बेटा हूं जिसे कातिल इत्मीनान से मारते रहे। ये वो मंजर है मेरे आयतुल उस्ताद अब्दुल्ला जवादी अमरी कहते हैं, अरब खवातीन पर जब बड़ी मुसीबत आए ना दोनों हाथ ऐसे सर पर रख लेती हैं। अली की साबरा बेटी ने दोनों हाथ सर पे रख के आसमान की तरफ मुंह करके कहा वाजुर बता हाय गरीब वतनी। जब जुल्म करके थक गए, मेरी शहजादी ने देखा मेरे हुसैन के पास कोई नहीं है। मेरे उस्ताद अब्दुल्ला हुसैनी कहते हैं बीबी हुसैन के करीब आ पहुंची, भाई की लाश को, जख्मी बदन को देखा, खून में डूबा हुआ, आंखों में इतना खून है आंखें खुलती नहीं है, सर जगह जगह से कटा हुआ है, पेशानी की हड्डियां टूटी हुई हैं, शाने कटे हुए हैं, सीने में नेजों के जख्म, तीनों के नस जख्म है, इमाम खून में डूबा हुआ खाल पे सोया हुआ है। आके हैरत से कहती है अंतर हुसैन अंतर ही, मेरा माँ जाया हुसैन तू है, मेरा हुसैन तू है, हुसैन तेरी ज़ैनब आई है।
تجھے نانا رسول کا واسطہ، اپنی زینب سے کلام کر، بابا علی کا واسطہ، اما زہرا کا واسطہ۔ میرے حسین نے جب یہ منظر دیکھا، ادھر سے شبر کے آنے کی قدموں کی آہٹ کو سنا، مشکل سے آنکھیں کھول کے کہا، بہن اشارہ کیا، خیمہ لوٹ گیا۔ اب مجھ سے پوچھے نا میری شہزادی، خیمہ کیسے لوٹی ہے؟ منہ حسین کی طرف ہے، پشت خیمہ کی طرف ہے، اے الٹے قدموں خیمہ پہنچی ہے۔ جب خیمے کے اندر قدم رکھا، آندھیاں چلنے لگی، اندھیرا چھا گیا۔ ایک مرتبہ چوتھے امام کے پاس آ کے کہتی ہیں، بیٹا ہوش میں آ، اندھیرا چھا گیا ہے، آندھیاں چلنے لگی ہیں، زلزلہ آ گیا ہے۔ امام نے کہا، پھپھی اما خیمے کا پردہ ہٹائیے۔ اے خیمے کا پردہ ہٹنا تھا، امام نے نو کے ریزہ پہ بابا کا سر دیکھا، کہا السلام علیک یا ابا عبد اللہ۔ سلام السلام شہید کربلا، ماہ روی نیزہ آنی خوشی مرو خوشی، حی علی البکا حی علی البکا، ماتم الحسین مظلوم کربلا، غوریان کربلا، این طالب و به دم المقتول به کربلا، حی علی الحسین.